हेलो दोस्तों, हमारे बहुत सारे व्यूवर्स का सवाल था कि मिक्सी को जब हम ऑन करते हैं और चालू करते हैं तो मिक्सी के नीचे काफ़ी स्पार्क चिंगारी जैसे चीज़ निकलती है। तो क्या हमारी मिक्सी ख़राब हो गई है या कुछ ख़राब हो सकती है, ऐसे हमारे बहुत सारे व्यूवर्स का पूछना था। तो हम इस वीडियो में गाइड करते हैं। यहाँ पर हम मोटर के पास देखते हैं, जब हम यहाँ पे इसको ऑन करते हैं तो ऑन करते ही मशीन के पास जो चिंगारी निकलती है, वो जो चिंगारी होती है कार्बन की घिसने का होता है। इससे किसी भी तरह का मिक्सी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दोस्तों हाँ, एक चीज़ हम यहाँ पर गाइड करना चाहते हैं कि आप अगर मिक्सी को लगातार चलाएंगे तो हो सकती है मिक्सी ख़राब हो। तो किसी चीज़ को एक बार पीसने के बाद थोड़ा सा रेस्ट दे दीजिए, फिर उसके बाद मिक्सी को चलाएं तो मिक्सी जो है आपकी बहुत अच्छे से चलेगी। दोस्तों ये हमारी छोटी सी ट्यूटोरियल वीडियो थी। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे मिक्सी से जुड़े एक नई वीडियो लेकर। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।